नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल ट्रीटमेंट विद होम्योपैथी में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सिनोरिंग्स यानी खर्राटों के बारे में। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे सिनोरिंग्स क्या होते हैं तथा इसके होने के पीछे के कारण है तथा किस प्रकार इसको होम्योपैथिक दवाओं से दूर किया जा सकता है, सब कुछ इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों जुड़े रहिए वीडियो के लास्ट तक। बताना चाहूँगा अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि चैनल से जुड़ी हर नोटिफिकेशन पहुँचे आप तक सबसे पहले। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं सिनोरिंग्स या खर्राटे किसे कहते हैं। दोस्तों सोते समय अगर सांस लेने में थोड़ी सी रुकावट होने लगे तो एक आवाज़ आने लगती है जिसको खर्राटे या सिनोरिंग्स कहते हैं। दोस्तों सिनोरिंग्स या खर्राटे एक ऐसी समस्या है जिस भी व्यक्ति को ये होती है उसको खुद नहीं पता होता कि उसको खर्राटे लेने की आदत है। उसको कई बार उसके परिवार वालों से उसका पता चलता है क्योंकि आपकी वजह से आपके परिवार वालों की कई बार नींद खराब होती है और जिसकी वजह से आपको कई बार शर्मिंदगी सी झेलनी पड़ती है। दोस्तों अब बात करते हैं इसके कॉजेज या कारण के बारे में, इसके होने के पीछे क्या कारण है। तो दोस्तों जो पहला कारण है साइनोसाइटिस। दोस्तों अगर किसी को साइनोसाइटिस की परेशानी है, बहुत पुरानी अगर किसी को साइनोसाइटिस की परेशानी हो गई है तो उसके वजह से कई बार खर्राटों की समस्या देखने को मिलती है। दोस्तों जो इसका अगला कारण है स्ट्रक्चर। दोस्तों कुछ लोगों की जो नोज होती है उसकी बनावट इस प्रकार की होती है कि उसकी वजह से कई बार जो खर्राटों की समस्या दिखाई देती है। दोस्तों जो इसका अगला कारण है अल्कोहल। दोस्तों जो लोग बहुत ज़्यादा शराब पीते हैं कई बार उन लोगों में भी खर्राटों की समस्या देखने को मिलती है। दोस्तों जो इसका अगला कारण है कि जिन लोगों की सोते समय अक्सर नाक बंद हो जाती है उन लोगों में भी खर्राटों की समस्या देखने को मिलती है। बात करें इसके अगले कारण के बारे में तो दोस्तों जो लोग पर्याप्त मात्रा में नींद नहीं लेते उसकी वजह से भी कई बार खर्राटों की समस्या उन लोगों में देखने को मिलती है। दोस्तों बात करते हैं इसके सिम्टम्स के बारे में, इस बीमारी में क्या क्या सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों जो पहला सिम्टम्स देखने को मिलता है सोते सोते सांस का रुक जाना। दूसरा जो सिम्टम्स इसमें देखने को मिलता है दोस्तों दिन में नींद आना। और जो तीसरा इसमें सिम्टम्स देखने को मिलता है हाई ब्लड प्रेशर। या चौथा जो सिम्टम्स इसमें देखने को मिलता है सुबह जब आप जागते हैं तो कई बार आपके सिर में दर्द होने की समस्या। या और जो अगला इसमें सिम्टम्स देखने को मिलता है जब जागने के बाद कई बार गले में आपको खरांसी महसूस हो सकती है। तो दोस्तों ये कुछ सिम्टम्स है जो इस बीमारी में देखने को मिलते हैं। दोस्तों बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में। होम्योपैथी में कौन कौन सी मेडिसिन आती है सिनोरिंग्स या खर्राटों के लिए। तो दोस्तों जो पहली मेडिसिन है सिनोरिड। दोस्तों जो सिनोरिड मेडिसिन है खर्राटों की बहुत अच्छी मेडिसिन है। चाहे खर्राटों की कितनी भी पुरानी समस्या है उस समस्या को पूरी तरीके से समाप्त कर देती है। तो दोस्तों जो अगर बात करें इसके डोज के बारे में तो दोस्तों इसकी 20-20 बूंदे आपको आधे कप पानी में डालकर दिन में 3 बार इसका इस्तेमाल करना है। बात करते हैं दोस्तों अगली मेडिसिन के बारे में। तो दोस्तों जो अगली मेडिसिन है पल्साटिला 30। दोस्तों जो पल्साटिला 30 होती है ये भी खर्राटों की बहुत अच्छी मेडिसिन है। तो बात करें इसके डोज के बारे में तो दोस्तों 2-2 बूंदे इसकी सुबह शाम आपको इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों ये कुछ मेडिसिन थी जिसकी सहायता से आप सिनोरिंग्स या खर्राटों की समस्या को पूरी तरीके से समाप्त कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतनी, अगर आप में से किसी को खर्राटे लेने की समस्या है या आपके परिवार में या आपके दोस्तों में तो आप इन मेडिसिन का सजेस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतनी, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें, कमेंट कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।